इसमें नाक में डालना है। नाक में? ये कौन सी वैक्सीन है? नाक में आता है टेबल का। इसकी वैक्सीन लग रही है और ये फाइनल वैक्सीन है, इसके बाद नेक्स्ट ईयर ये नाक पे लगेगी? हाँ नीडल लगा के नीडल हटा के। अच्छा, मैं वही कहूँ, ये तो बड़ा बस बस उसको अब तुमको पता है कि कहीं नहीं होगी। अच्छा बच्चा है ये, ज़्यादा परेशान नहीं करता। चलो